अभी कुछ दिन पहले कि जिंदगी रेल जैसी हो गई है, जिंदगी रेल जैसी हो गई है, लगता है ये खेल जैसी हो गई है। जिंदगी रेल जैसी हो गई है, लगता है ये खेल जैसी हो गई है। ना धूप ना छाव ना रात, ना धूप ना छाव ना रात, कैदी जेल में कैद जैसी हो गई है। और ये मैं गजल पढ़ना चाहूँगा कि इसका टाइटल जो है, तुम्हें पता है एक बात, तुम मेरी जैसी हो। ये मैंने किसी के लिए स्पेशली लिखा था। तो मैं खूबसूरत तो नहीं पर तुम चांद जैसी हो, मैं खूबसूरत तो नहीं पर तुम चांद जैसी हो, मेरे हर बीमारी की दवा जैसी हो। मैं तकलीफ में रहूं तुम आराम जैसी हो, तुम्हें पता है एक बात, तुम मेरी जैसी हो। आप लोग भी दोनों अच्छा लगे। मैं एक कांटा तुम गुलाब जैसी हो, मैं एक कांटा तुम गुलाब जैसी हो, मैं एक रात तुम ख्वाब जैसी हो, मैं बर्बाद तुम एक शराब जैसी हो, मैं बर्बाद तुम शराब जैसी हो, तुम्हें पता है एक बात, तुम मेरी जैसी हो। कितने बरस तुझे ढूंढा तुम इंतजार जैसी हो, मैं एक मुफलिस सा इंसान, मैं एक मुफलिस सा इंसान, तुम मलिका जैसी हो। मेरे किताबों के अंदर एक राज जैसी हो, मेरे किताबों के अंदर एक राज जैसी हो, कलम तो मैं हूँ पर तुम अल्फाज जैसी हो, तुम्हें पता है एक बात, तुम मेरी जैसी हो। मैं झूठा सारी दुनिया में, मैं झूठा सारी दुनिया में, पर तुम एतबार जैसी हो। मेरे बेरंग जिंदगी की तुम चिराग जैसी हो, मैं तुम्हारे आगे बहुत कम, तुम बेशुमार जैसी हो, तुम्हें पता है एक बात, तुम मेरी जैसी हो। कि अब दूर रहना बहुत हुआ, चलो एक हो जाते हैं, कि अब दूर रहना बहुत हुआ, चलो एक हो जाते हैं, तुम्हें पता है एक बात, मुस्तकबिल में होने वाले बच्चों की मेरी माँ जैसी हो। तो ये मैंने लिखा था कि आज फिर एक कहानी खत्म हो गई है क्या, एक गजल है ये, ठीक है। जिंदगी भर का साथ और उसमें प्यार भरा बात, इससे ज्यादा मैंने कुछ मांगा था क्या। तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारी पसंद की वो जो शेरवानी थी वो मैंने पहना था, तुमने देखा था क्या। अब जो रुखसत हो गई हो तो खुश रहना, अब जो रुखसत हो गई हो तो खुश रहना, मुझे याद नहीं तुमसे कोई मलाल था क्या। मेरे तहजीब में जाने वालों को याद करना गुनाह है, मेरे तहजीब में जाने वालों को याद करना गुनाह है, तेरे साथ रहना भी गुनाह था क्या। एक अनजान दिल की मलिका बन गई हो तुम, मेरे बेचारे से दिल को क्या याद रखोगी। एक अनजान दिल की मलिका बन गई हो तुम, मेरे बेचारे से दिल को क्या याद रखोगी। मैं अनजान तो नहीं पर बेचारा था क्या। मेरे कमरे में आज भी तेरी रोशनी चमकती है, मैं अब इससे परेशान हो चुका हूँ, बेजान हो चुका हूँ, बर्बाद हो चुका हूँ। मेरे कमरे में आज भी तेरी रोशनी चमकती है, मैं इससे परेशान हो चुका हूँ, बेजान हो चुका हूँ, बर्बाद हो चुका हूँ। बस इतना बता दो, तुम कोई चिराग थी क्या। माँ बहन बेटी का किरदार निभा रही होगी तुम, माँ बहन बेटी का किरदार निभा रही होगी तुम, आखिरी अंजाम तक इसे पहुँचाना। बस इतनी ही मेरी कहानी थी, बस इतनी ही मेरी कहानी थी। दानिश लिखने को कुछ तुझे बचा नहीं, लगता है तेरे अल्फाज ख़त्म हो गए हैं क्या। एक मैंने लिखा था, पेट्स पे कोई नहीं लिखता, मेरे एक छोटा सा कैट था, उसको लोगों ने मार दिया, बहुत बेरहमी से मारा, तो मैंने उसके लिए बहुत तकलीफ में, गमगीन आँखों में समेटे तकलीफ को लिखा था उसके लिए मैंने। तो उसका था कि उसके लिए, मैं बेजुबान था पर तुम्हारे अंदर जो जुबान था, मैंने अपने कैट को लिखा। दुनिया में मैं आया तब से मुझ पर इल्ज़ाम था, दो रोटी और सुकून भरी नींद, इससे ज़्यादा मैंने कुछ मांगा नहीं, पर लोगों की गंदी सोच से मैं अनजान था। मेरी गलतियां क्या थी ना मैं जान पाया हूँ ना मैं जान पाऊँगा, खैर छोड़ो मैं तो बेजुबान था पर तुम्हारे अंदर तो जुबान था। मैं अब चला गया हूँ खुशी की ज़िंदगी बसर करूँगा, मैं अब चला गया हूँ खुशी की ज़िंदगी बसर करूँगा, मैंने किसी को कुछ किया नहीं, सबसे प्यार से रहा, यही मेरा एहतराम था। तुम सब बहुत अच्छे हो, बस एक गुजारिश है, हाल और मुस्तकबिल में किसी को तकलीफ़ ना देना, बेजुबानों को अपना समझना। कहानी मेरी इतनी थी, मैं तो एक छोटा सा बेजान था, मैं तो बेजुबान था पर तुम्हारे अंदर तो जुबान था। और लास्ट में मैं ये बोलना चाहूँगा कि एक मतलब माँ
पापा पे मैंने लिखा था, दो शेर और बचे बस। अहमियत जिंदगी से रूबरू कराया उनकी तारुफ में क्या लिखूं, अहमियत जिंदगी से रूबरू कराया उनकी तारुफ में मैं क्या लिखूं, अब्बा ने उंगली पकड़ चलना सिखाया तो माँ ने तोतले को लफ्जों से मिलाया। और ये लास्ट शेर है, मैं अपने लिए लिखा था, मैं एक नरम दिल हूँ मुझे भी दर्द होता है, मैं एक नरम दिल हूँ मुझे भी दर्द होता है, हंसते हुए चेहरे के पीछे एक बच्चा रहता है।